F3 हेल्दी लाइफ के एक प्यारे से एपिसोड में रुबीना आपका स्वागत करती है। आज हम बात करने वाले हैं हिकअप्स यानी हिचकियों के बारे में। काफी लोगों को हिचकियों की प्रॉब्लम्स होती है। कुछ हिचकियां तो थोड़ी ही समय में रुक जाती है, मगर कुछ ऐसी हिचकियां होती है जो कि लगातार लोगों को आती रहती है, जिसकी वजह से सांस लेने में प्रॉब्लम हो जाती है, लोगों को बात करना तक मुहाल हो जाता है, यहाँ तक कि चेस्ट पेन भी कभी कभार लोगों को हो जाता है। तो आज मैं ऐसी होम रेमेडीज लेकर आई हूँ जिसे अगर आप फॉलो करें तो आपको अपने हिकअप से छुटकारा मिल जाएगा। तो चलिए बढ़ते हैं हमारी होम रेमेडीज की तरफ। और मेरी सबसे पहली रेमेडी है कोयला और कपूर। जी हाँ, आपको सिर्फ इतना करना होगा कि कोयले अच्छी तरीके से जला लीजिए और उसके ऊपर कपूर की टिकिया लगा दीजिए। जैसे ही धुआं उठने लगे आपको उस धुएं को सूंघना है। उसे सूंघते ही 5 से 7 मिनट में आपके हिकअप्स बंद हो जाएंगे। चलिए इसी के साथ बढ़ते हैं हमारी अगली रेमेडी की तरफ। और हमारी अगली रेमेडी है जिंजर। बस आपको इतना करना होगा कि एक अदरक ले लीजिए, उसके बारीक बारीक टुकड़े कर लीजिए, उन टुकड़ों को अपने मुंह में डालकर टॉफी की तरह चूसिए लगातार। ऐसा करने से 5 से 7 मिनट के अंदर ही अंदर आपकी हिचकियां बंद हो जाएगी। तो चलिए इसी के साथ बढ़ते हैं हमारी अगली होम रेमेडी की तरफ। हमारी अगली रेमेडी है इलायची पाउडर। जी हाँ, आपको 8 से 10 इलायची लेनी है, उसे अच्छी तरीके से पाउडर बना लेना है, उसे 1.5 कप पानी के अंदर बॉईल करना है। बॉईल करने के बाद इस पानी को छान लेना है और उस पानी को आपको पी लेना है। 5 से 7 मिनट में ही आपके हिकअप्स बंद हो जाएंगे। तो चलिए बढ़ते हैं हमारी अगली होम रेमेडी की तरफ, जो कि है राई के दाने और घी। आपको बस इतना करना है कि ½ टीस्पून राई के दाने ½ टीस्पून प्योर घी में मिक्स कर लेना है और इस मिक्सचर को धीरे धीरे निगलना है तब जब आपके हिकअप्स आपको शुरू हो जाए। ऐसा करने से 5 से 6 मिनट में ही आपके हिकअप्स बंद हो जाएंगे। और हमारी आखिरी होम रेमेडी है दही और नमक की। आपको 1 कप दही लेना है, उसमें स्वाद अनुसार नमक मिला लेना है। इस मिक्सचर को आपको हफ्ते में 2 से 3 बार खाना है। ऐसा करने से आपके हिकअप से आपको हमेशा के लिए छुटकारा मिल जाएगा। तो देखा आपने कितनी आसान सी थी ये होम रेमेडीज, जिसे अगर आप फॉलो करें तो आपको अपने हिकअप से हमेशा के लिए छुटकारा मिल जाएगा। चलिए इसी बात पे जल्दी से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और हाँ, मेरे वीडियोस को लाइक और शेयर जरूर कीजिए। यूट्यूब पे, फेसबुक पे, व्हाट्सएप पे, ट्विटर पे। मैं फिर से हाजिर हो जाऊंगी कुछ ऐसे ही इफेक्टिव होम रेमेडीज के साथ। तब तक के लिए आप अपना और अपनों के स्वास्थ्य का ख्याल रखिए। खुदा हाफिज।